गलती से भी ये गलती मत करना जो इस लड़के ने की। दरअसल इसने अभी जिस चीज को ग्लास में पकड़ा है वो है एशियन जायंट हॉर्नेट, एक ऐसी बग जिसके पास फोटोग्राफिक मेमोरी होती है, यानी वो सामने वाले का चेहरा देखने के बाद उसे कभी नहीं भूलती। और अगर ये किसी इंसान को डंक मार दे तो ऐसा लगता है कि किसी ने सुई को गर्म करके अंदर घुसा दिया हो, जिसके बाद विक्टिम की नाक पानी की तरह बहने लगती है, जुबान सूज जाती है, होठ फूल जाते हैं, धड़कनें स्लो हो जाती है, रेयर केसेस में किडनी फेल, ऑर्गन डैमेज और नसीब बुरा हुआ तो मौत।